बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बारिशों की शिद्दत में अचानक मज़ीद इजाफा। आज रात और आने वाले 24 से 48 घंटों के दौरान मगरबी नए सिलसिले से कहां पर बारिश और कहां पर बर्फबारी की पेशगोई और मुल्क गिर नया सिलसिला कब दाखिल होगा, इसके मुतालिक बड़ी अपडेट लेकर हाजिर हूँ। साथ में चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और अपने शहरों का मौसम का हाल जानने के लिए कमेंट सेक्शन में नाम बताएं। बहुत शुक्रिया। नाजरीन, मौसम की ताज़ा तरीन सूरत-हाल पर एक नज़र डालते हैं तो आने वाले 24 से 48 घंटों के दौरान खैबर पख्तूनख्वा के इंतहाई शुमाली इलाकों, गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर के इलाकों से दिसंबर की पहली मगरबी लहर गुजरने का इम्कान, जिससे इन इलाकों में हल्की बारिश और बुलंद पहाड़ों पर हल्की बर्फबारी का इम्कान, जबकि कुछ इलाकों में मतलाब आलूद रहने का इम्कान। इस दौरान दीर, चित्राल, सोवात, कालम, आलम जब्बा, पारा, चिनार, तुरखम, स्वाबी, हरीपुर, गिलगित, अस्तोर, स्कर्दू, हज़ारा, हुंजा, नारान, कागौन, चिल्लास, मुजफ्फराबाद, कोटली, रवलाकोट में भी अक्सर मकामात पर मौसम आलूद रहेगा। हल्की बारिश और पहाड़ों पर हल्की बर्फबारी मुतवक्के है। इस दौरान बलूचिस्तान में मौसम आलूद रहने के साथ कहीं कहीं पर बूंदाबांदी हो सकती है। आज रात से बेशतर मैदानी इलाकों में खुसूसन पंजाब में से स्मॉग की शिद्दत में कमी का इम्कान, जबकि धुंध में दिन ब दिन इजाफा मुतवक्के है। नोट फरमा ले, 15 से 20 दिसंबर के दौरान एक ताकतवर मगरबी सिलसिला भी मुल्क पर असरअंदाज हो सकता है, जो कि मगरबी और जनूबी बलूचिस्तान को सुलेमान, खैबर पख्तूनख्वा के तमाम तर इलाकों, कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, जनूबी पंजाब, वस्ती शुमाली पंजाब और सिंध के भी मुख्तलिफ इलाकों में बारिशों के इम्कानात मौजूद हैं। मज़ीद अपने शहरों का मौसम का हाल जानने के लिए कमेंट सेक्शन में नाम बताएं। बहुत शुक्रिया।